ବର୍ତ୍ତମାନ ବର୍ଷିଆନ ଭେଟରାନ୍ ଅଭିନେତା ଋଷି କପୁରଙ୍କ ଦେହାନ୍ତ ହୋଇଯାଇଛି, ପରଲୋକ ହୋଇଯାଇଛି ତାଙ୍କର 67 ବର୍ଷ ବୟସରେ। ମୁମ୍ବାଇର ଏକ ଘରୋଇ ହସ୍ପିଟାଲରେ ନିଧନ ହୋଇଛି। କାଲି ବିଳମ୍ବିତ ରାତିରେ ହସ୍ପିଟାଲରେ ଭର୍ତ୍ତି ହୋଇଥିଲେ ଋଷି କପୁର ଏବଂ କ୍ୟାନସରରେ ପୀଡ଼ିତ ଥିଲେ ବଲିଉଡ୍ର ଏହି ଭେଟରାନ୍ ଅଭିନେତା। ଆମେରିକାରେ ଦୀର୍ଘ ଦିନ ହେଲା ସେ ଚିକିତ୍ସିତ ହେଉଥିଲେ। ଗତ ସେପ୍ଟେମ୍ବର ମାସରେ ସେ ଭାରତ ଫେରିଥିଲେ। ସେହିପରି ଫେବୃଆରୀରେ ଦୁଇ ଦୁଇ ଥର ମେଡିକାଲରେ ମଧ୍ୟ ଭର୍ତ୍ତି ହୋଇଥିଲେ। ନିଜ ଡେବ୍ୟୁ ଫିଲ୍ମ ମେରା ନାମ ଜୋକର ଫିଲ୍ମ ପାଇଁ ଜାତୀୟ ଚଳଚ୍ଚିତ୍ର ପୁରସ୍କାର ପାଇଥିଲେ। ତାଙ୍କୁ ସମସ୍ତେ ସ୍ନେହରେ କହୁଥିଲେ ଚିଣ୍ଟୁଜୀ। 4 ସେପ୍ଟେମ୍ବର 1952 ଋଷି କପୁରଙ୍କ ଜନ୍ମ ହୋଇଥିଲା। ମହାନ ଅଭିନେତା ପୃଥ୍ୱୀରାଜ କପୁରଙ୍କ ନାତି ଏବଂ ମହାନ ଅଭିନେତା ରାଜ କପୁରଙ୍କ ସୁପୁତ୍ର ଏବଂ ସମସ୍ତେ ତାଙ୍କୁ କୁହନ୍ତି ମେରା ନାମ ଜୋକରରେ ଋଷିଙ୍କର ଏଣ୍ଟ୍ରି ହୋଇଥିଲା। କିନ୍ତୁ ଫିଲ୍ମ ସ୍ତ୍ରୀ 420ରେ ଗୋଟିଏ ଗୀତରେ ସାମ୍ନାକୁ ଆସିଥିଲେ ଋଷି। ପିଲାଦିନୁ ହିଁ ଅଭିନେତା ହେବାର ସ୍ୱପ୍ନ ଦେଖୁଥିଲେ ଋଷି। ଡିମ୍ପଲ କାପାଡ଼ିଆ ଏବଂ ଋଷି କପୁରଙ୍କ ଅଭିନୀତ ଫିଲ୍ମ ବବିରେ ସେ ଅଭିନୟର ପରାକାଷ୍ଠା ଦେଖ का निधन एक बहुत दुखदायक है। बॉबी से लेकर जिसका प्रवास शुरू हुआ और कपूर एंड कपूर तक वो आया, ये बेहद ही खूबसूरत उनकी पूरी जीवन फिल्म का जीवन रहा है। और आज पूरी फिल्म दुनिया ही नहीं, देश की सारी जनता भी दुखी है, क्योंकि एक बहुत ही मेधावी और प्रभावी अभिनेता को हमने खोया है। अब ऋषि कपूर जी का नहीं रहना निश्चित रूप से एक बॉलीवुड के एक युग का अंत है। जैसे ही आप ऋषि कपूर साहब को याद करते हैं, एक हंसता खिलखिलाता, हर सिचुएशन में खुश रहने वाला, अपने वर्कर्स का, अपने सिनेमा के अन्य एम्प्लॉयों का बहुत ध्यान रखने वाले, ऐसे थे हमारे ऋषि कपूर दा। और वो कपूर फैमिली की एक बहुत बड़े हस्ताक्षर रहे। कैसी कितनी बड़ी बड़ी फिल्में उन्होंने दी हैं। लोगों को बॉबी याद आएगी, लोगों को प्रेम रोग याद आएगा, और लोगों को चांदनी फिल्म, और अभी अभी उन्होंने 102 नॉट आउट अमिताभ बच्चन जी के साथ किया था। मैं समझता हूँ कि ऋषि कपूर दा कभी भी हमारे बीच से जा नहीं सकते। हर टाइप का रोल करते थे वो, अलग अलग टाइप का उन्होंने रोल किया, लोगों ने उन्हें हमेशा पसंद किया, सराहा। मुझे हमेशा अफसोस रहेगा कि मैं उनके साथ हमेशा काम करना चाहता था, लेकिन मुझे वो मौका नहीं मिला। उनको, उनके हर चाहने वाले, हर फैन उनको मिस करेंगे। मैं पूरे कपूर परिवार को और उनके हर चाहने वालों को, मैं मेरी ऋषि कपूर साहब एक ऐसे परिवार को बिलोंग करते थे जिनका हमारी इंडियन सिनेमा को बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है। ऋषि जी एक बहुत ही बबली, एक बहुत ही प्यारे, एक बहुत ही कॉन्फिडेंट, हमें रोमांस का बादशाह मानते हैं। हर किस्म के रोल, हर किस्म के कैरेक्टर्स, जितने भी उन्होंने फिल्में की वो सब हमको याद हैं। सेट्स पे, सेट्स के बाहर उनकी वही एनर्जी और उनकी वही ताकत। जिंदगी को जिया है उस शख्स ने, हंसकर, खेलकर, परफॉर्म कर, नाच कर, गा कर, रोमांस करके, रोमांटिक सीन्स आप उनको देख लीजिए, जिस तरीके से उन्होंने हर अपने किरदार को निभाया है, हमारी इंडस्ट्री आज फिर एक बहुत बड़े शॉक में है, बहुत बड़े लॉस है इंडस्ट्री को, आज पूरे देश को। ବର୍ଷିଆନ ଅଭିନେତା ଋଷି କପୁରଙ୍କ ନିଧନରେ ଶୋକ ପ୍ରକାଶ କରିଛନ୍ତି ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀ ନରେନ୍ଦ୍ର ମୋଦି। ଋଷି କପୁର ଜଣେ ବହୁମୁଖୀ, ପ୍ରତୀକାତ୍ମକ ଏବଂ ସର୍ବଦା ପ୍ରଫୁଲ୍ଲ ରହୁଥିବା ବ୍ୟକ୍ତିତ୍ୱ ବୋଲି ଟ୍ୱିଟ୍ କରିଛନ୍ତି ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀ। ଅଭିନୟ ଋଷିଙ୍କ ପାଇଁ ଏକ ପ୍ରକାର ନିଶା ଥିଲା ବୋଲି ମଧ୍ୟ ଟ୍ୱିଟ୍ କରିଛନ୍ତି ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀ। ଋଷି କପୁରଙ୍କ ପରଲୋକରେ ବିଭିନ୍ନ ମହଲରେ ଶୋକର ଛାୟା ଖେଳିଯାଇଛି। ବହୁ କେନ୍ଦ୍ରମନ୍ତ୍ରୀ ଏବଂ ବରିଷ୍ଠ ନେତା ଟ୍ୱିଟ୍ କରି ଋଷି କପୁରଙ୍କ ପରଲୋକରେ ଦୁଃଖ ପ୍ରକାଶ କରିଛନ୍ତି। ଉପରାଷ୍ଟ୍ରପତି ଭେଙ୍କୟା ନାଇଡୁ ଋଷିଙ୍କ ପରଲୋକରେ ଗଭୀର ଶୋକ ବ୍ୟକ୍ତ କରିଛନ୍ତି। ପ୍ରତିରକ୍ଷା ମନ୍ତ୍ରୀ ରାଜନାଥ ସିଂ, କେନ୍ଦ୍ରମନ୍ତ୍ରୀ ରବିଶଙ୍କର ପ୍ରସାଦ, ଅନୁରାଗ ଠାକୁର, କଂଗ୍ରେସ ନେତା ରାହୁଲ ଗାନ୍ଧୀ ଋଷି କପୁରଙ୍କ ପରଲୋକରେ ଶୋକ ବ୍ୟକ୍ତ କରିଛନ୍ତି।
ଭାରତୀୟ ସିନେମା ପାଇଁ ଏହା ଏକ ଦୁଃଖଦ ଖବର ବୋଲି ରାହୁଲ କହିଛନ୍ତି। ଛତିଶଗଡ଼ରେ କଂଗ୍ରେସ ନେତା ତଥା ମନ୍ତ୍ରୀ ଟିଏସ୍ ସିଂହଦେଓ ମଧ୍ୟ ଗଭୀର ଶୋକ ବ୍ୟକ୍ତ କରିଛନ୍ତି। ଭାଷ୍ୟକାର ହର୍ଷ ବୋଗଲେ ମଧ୍ୟ ଟ୍ୱିଟ୍ କରି ଶୋକ ଜଣାଇଛନ୍ତି। ବଲିଉଡ୍ ଅଭିନେତା ରିଷି କପୁରଙ୍କ ପରଲୋକରେ ଶୋକ ପ୍ରକାଶ କରିଛନ୍ତି ମୁଖ୍ୟମନ୍ତ୍ରୀ ନବୀନ ପଟ୍ଟନାୟକ। ଭାରତୀୟ ସିନେମା ଜଣେ ପ୍ରତିଷ୍ଠିତ ଅଭିନେତାଙ୍କୁ ହରାଇଲା ବୋଲି ନବୀନ କହିଛନ୍ତି। ସେ ଅନେକ ସ୍ମରଣୀୟ ଚଳଚ୍ଚିତ୍ର ସହ ଏକ ଛାପ ଛାଡ଼ି ଯାଇଛନ୍ତି ବୋଲି ଟ୍ୱିଟ୍ କରି କହିଛନ୍ତି ନବୀନ। ରିଷିଙ୍କ ବିୟୋଗରେ କେନ୍ଦ୍ରମନ୍ତ୍ରୀ ଧର୍ମେନ୍ଦ୍ର ପ୍ରଧାନଙ୍କ ଶୋକ। ରିଷିଙ୍କ ବିୟୋଗ ଭାରତୀୟ ସିନେମା ପାଇଁ ଅପୂରଣୀୟ କ୍ଷତି ବୋଲି ଟ୍ୱିଟ୍ କରି କହିଛନ୍ତି କେନ୍ଦ୍ର ପେଟ୍ରୋଲିୟମ ମନ୍ତ୍ରୀ ଧର୍ମେନ୍ଦ୍ର ପ୍ରଧାନ। ବଲିଉଡ୍ର ବର୍ଷିଆନ ଅଭିନେତା ରିଷି କପୁରଙ୍କ ପରଲୋକରେ ଗଭୀର ଦୁଃଖ ପ୍ରକାଶ କରିଛନ୍ତି ବିଗ୍ ବି ଅମିତାଭ ବଚ୍ଚନ। କହିଛନ୍ତି ରିଷି କପୁରଙ୍କ ପରଲୋକରେ ସେ ବେଶ୍ ମର୍ମାହତ। ସେପରି ଭେଟରାନ୍ ଅଭିନେତା ରଜନୀକାନ୍ତଙ୍କ ସହ ଅନିଲ କପୁର, ଅକ୍ଷୟ କୁମାର, ଶିଳ୍ପା ଶେଟ୍ଟି ପ୍ରମୁଖ ଟ୍ୱିଟ୍ କରି ଗଭୀର ଶୋକ ବ୍ୟକ୍ତ କରିଛନ୍ତି। ସୁର ସାମ୍ରାଜ୍ଞୀ କଣ୍ଠଶିଳ୍ପୀ ଲତା ମଙ୍ଗେସ୍କର ମଧ୍ୟ ରିଷିଙ୍କ ବିୟୋଗରେ ଦୁଃଖ ବ୍ୟକ୍ତ କରିଛନ୍ତି। ଏଥିସହ ଲତା ଏକ ଫଟୋ ଟ୍ୱିଟ୍ କରିଛନ୍ତି ଯେଉଁଥିରେ ସେ ରିଷି କପୁରଙ୍କୁ କୋଳରେ ଧରିଛନ୍ତି। ଏହି ଫଟୋଟି ରିଷି କପୁର ନିଜେ ତାଙ୍କ ପାଖକୁ ପଠାଇଥିବା ସେ ଲେଖିଛନ୍ତି। ଖବର ଶୁଣି ସେ ନିର୍ବାକ ହୋଇଯାଇଥିବା ଲତା କହିଛନ୍ତି। ରିଷିଙ୍କ ପରଲୋକରେ ମହାନ କ୍ରିକେଟର ସଚିନ ତେନ୍ଦୁଲକର ମଧ୍ୟ ଗଭୀର ଶୋକ ଜଣାଇଛନ୍ତି। ପିଲାଟି ଦିନରୁ ସେ ରିଷି କପୁରଙ୍କ ଫିଲ୍ମ ଦେଖି ବଡ଼ ହୋଇଥିବା ସଚିନ କହିଛନ୍ତି। ବଲିଉଡ୍ ପାଇଁ ଏହା ଏକ ବଡ଼ ଦୁଃଖଦ ଖବର ବୋଲି ସଚିନ କହିଛନ୍ତି। ଗତକାଲି ବଲିଉଡ୍ ଅଭିନେତା ଇରଫାନ୍ ଖାନ୍ଙ୍କ ପରଲୋକ ହୋଇଥିଲା ଆଉ ଆଜି ରିଷି କପୁରଙ୍କ ପରଲୋକ ହୋଇଛି। ଦୁଇ ଦିନରେ ବଲିଉଡ୍ର ଦୁଇ ବଡ଼ କଳାକାରଙ୍କ ପରଲୋକ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ସ୍ତବ୍ଧ କରିଛି। ତେବେ ଉଭୟ ରିଷି କପୁର ଏବଂ ଇରଫାନ୍ ଖାନ୍ ଅଭିନୟ କରିଥିବା ଫିଲ୍ମ ଡି ଡେର ଏକ ଫଟୋ ଏବେ ବେଶ୍ ଚର୍ଚ୍ଚିତ ହୋଇଛି। ଉଭୟ ଏହି ଫିଲ୍ମରେ ଏକାଠି କାମ କରିଥିଲେ। ସୋସିଆଲ୍ ମିଡିଆରେ ଏହି ଫଟୋ ଭାଇରାଲ୍ ହେବାର ଲାଗିଛି। ଶ୍ରଦ୍ଧାଞ୍ଜଳି ଦେବା ସହ ଦୁଇ ଅଭିନେତାଙ୍କୁ ମନେ ପକାଉଛନ୍ତି ଲକ୍ଷ ଲକ୍ଷ ପ୍ରଶଂସକ। ହୋଇଥିବା ସ୍ୱାସ୍ଥ୍ୟ ଓ ପରିବାର କଲ୍ୟାଣ ବିଭାଗ କହିଛି ତିନି ଆକ୍ରାନ୍ତଙ୍କ ମଧ୍ୟରୁ ଦୁଇଜଣ ପୁରୁଷ ଏବଂ ଜଣେ ମହିଳା ଅଛନ୍ତି। କଟିକଟା କଣ୍ଟେନମେଣ୍ଟ ଅଞ୍ଚଳରେ 18 ବର୍ଷୀୟ ଯୁବତୀ ଏବଂ 56 ବର୍ଷୀୟ ପୁରୁଷ ଅଛନ୍ତି। ଏମାନେ କୋଲକାତାରୁ ଫେରିଥିବା ପୂର୍ବ ଆକ୍ରାନ୍ତଙ୍କ ସଂସ୍ପର୍ଶରେ ଆସି ସଂକ୍ରମିତ ହୋଇଛନ୍ତି। ଅନ୍ୟ ଆକ୍ରାନ୍ତ ଜଣକ ହେଉଛନ୍ତି 65 ବର୍ଷୀୟ କୋଲକାତା ଫେରନ୍ତା। ତେବେ ତାଙ୍କ ନିକଟରେ କରୋନାର କୌଣସି ଲକ୍ଷଣ ଦେଖିବାକୁ ମିଳିନଥିଲା। ପଶ୍ଚିମବଙ୍ଗ ଫେରନ୍ତା ସମସ୍ତ ତିନି ଆକ୍ରାନ୍ତ ସରକାରୀ କ୍ୱାରେଣ୍ଟାଇନ୍ରେ ରହିଥିଲେ। ଏଥିସହ ଯାଜପୁରରେ କରୋନା ପଜିଟିଭ୍ ସଂଖ୍ୟା 22ରେ ପହଞ୍ଚି ସାରିଛି। 22 ଜଣଙ୍କ ମଧ୍ୟରୁ 21 ଜଣ ଚିକିତ୍ସାଧୀନ ଥିବାବେଳେ ଜଣେ ସୁସ୍ଥ ହୋଇଛନ୍ତି। ଏଥିସହ ସର୍ବାଧିକ ସଂକ୍ରମିତ ସଂଖ୍ୟାରେ ଖୋର୍ଦ୍ଧା ପଛକୁ ଦ୍ୱିତୀୟ ସ୍ଥାନରେ ରହିଛି ଯାଜପୁର। ଆଜିର 3 ପଜିଟିଭ୍କୁ ମିଶାଇ ରାଜ୍ୟରେ କରୋନା ପଜିଟିଭ୍ ସଂଖ୍ୟା 128କୁ ବୃଦ୍ଧି ପାଇଛି। ରାଜ୍ୟରେ ବର୍ତ୍ତମାନ 88 ଜଣ ଆକ୍ଟିଭ୍ ଥିବାବେଳେ 39 ଜଣ ସୁସ୍ଥ ହୋଇଛନ୍ତି। ସେହିପରି ଜଣଙ୍କର ମୃତ୍ୟୁ ହୋଇଛି। ସେପଟେ ଗତ 24 ଘଣ୍ଟାରେ ରେକର୍ଡ ସଂଖ୍ୟକ 2588 ସାମ୍ପଲ ଟେଷ୍ଟ ହୋଇଛି ଆଉ ବର୍ତ୍ତମାନ ସୁଦ୍ଧା ରାଜ୍ୟରେ ମୋଟ 31,696 ସାମ୍ପଲ ଟେଷ୍ଟ ହୋଇସାରିଛି। ରାଜ୍ୟର 128 ପଜିଟିଭ୍ ମଧ୍ୟରୁ ଖୋର୍ଦ୍ଧା ଜିଲ୍ଲାରୁ ସର୍ବାଧିକ 47 ଆକ୍ରାନ୍ତ ଅଛନ୍ତି। ସମସ୍ତ 47 ଆକ୍ରାନ୍ତ ଭୁବନେଶ୍ୱରର। ଏଥିମଧ୍ୟରୁ 27 ସୁସ୍ଥ ହୋଇଥିବାବେଳେ 19 ଚିକିତ୍ସାଧୀନ ଅଛନ୍ତି ଏବଂ ଜଣଙ୍କର ମୃତ୍ୟୁ ହୋଇଛି। 22 ସଂକ୍ରମିତଙ୍କ ସହ ଯାଜପୁର ଜିଲ୍ଲା ଦ୍ୱିତୀୟ ସ୍ଥାନରେ ଅଛି। ଭଦ୍ରକ ଏବଂ ବାଲେଶ୍ୱରରୁ 19 ଜଣ ଲେଖାଏଁ ଆକ୍ରାନ୍ତ ଚିହ୍ନଟ ହୋଇଛନ୍ତି। ତେବେ ଭଦ୍ରକର 19 ସଂକ୍ରମିତଙ୍କ ମଧ୍ୟରୁ 2 ସୁସ୍ଥ ହୋଇସାରିଛନ୍ତି। ରାଜ୍ୟର ସର୍ବାଧିକ ଆକ୍ରାନ୍ତଙ୍କ ମଧ୍ୟରେ 10 ପଜିଟିଭ୍ ସହ ପଞ୍ଚମ ସ୍ଥାନରେ ରହିଛି ସୁନ୍ଦରଗଡ଼ ଜିଲ୍ଲା। ଏଥିମଧ୍ୟରୁ 3 ସୁସ୍ଥ ହୋଇସାରିଛନ୍ତି। କେନ୍ଦ୍ରାପଡ଼ାରେ ଚିହ୍ନଟ 2 ଆକ୍ରାନ୍ତଙ୍କ ମଧ୍ୟରୁ ଜଣେ ଘରକୁ ଫେରିଛନ୍ତି। 2 ଜଣଯାକ ଆକ୍ରାନ୍ତ ସୁସ୍ଥ ହେବା ସହ କରୋନା ମୁକ୍ତ ହେବାରେ କଳାହାଣ୍ଡି କରୋନା ମୁକ୍ତ ହୋଇଛି ଏବଂ କଟକ ଢେଙ୍କାନାଳ ପୁରୀରୁ ଚିହ୍ନଟ ଜଣେ ଲେଖାଏଁ ପଜିଟିଭ୍ ସୁସ୍ଥ ହୋଇସାରିଛନ୍ତି। କୋରାପୁଟ, ଝାରସୁଗୁଡ଼ା, ଦେବଗଡ଼ ଏବଂ କେନ୍ଦୁଝରରେ ଜଣେ ଲେଖାଏଁ ଆକ୍ରାନ୍ତ ଚିହ୍ନଟ ହୋଇଛନ୍ତି ଆଉ ସମସ୍ତେ ଚିକିତ୍ସାଧୀନ ଅଛନ୍ତି। ପ୍ରଥମ ଥର ଚିହ୍ନଟ ଝାରସୁଗୁଡ଼ା, ଦେବଗଡ଼ ଏବଂ କେନ୍ଦୁଝର ଜିଲ୍ଲାର 3 ଆକ୍ରାନ୍ତଙ୍କ ଗସ୍ତ ତଥ୍ୟ ଜାରି ହୋଇଛି। ଏଥିମଧ୍ୟରୁ 119 ନମ୍ବର ଆକ୍ରାନ୍ତ ଝାରସୁଗୁଡ଼ା ବ୍ରଜରାଜନଗର ବୁଢ଼ିଜାମ ଅଞ୍ଚଳର 18 ବର୍ଷୀୟ ଯୁବତୀ।
से गत 22 तारीख रे कोलकाता गाड़ी भड़ा कर आउ किछि लोकक सह गांक आसथिले 23 रु 29 जाय से होम क्वारंटाइन रे थिबा बडे कोनोसी लक्षण नथाई सैंपल संग्रह करा जायथिला जाकी पॉजिटिव आसीछि 121 नंबर आक्रांत केन्दुझर आनंदपुर ब्लॉक पंचपाली 60 वर्षीय वृद्ध कोलकाता आउ 8 जनक सह मिसी मार्च 29 रे गांक परथिले 31 मार्च रु 29 एप्रिल जाय से होम क्वारंटाइन रे थिबा बडे केबे केबे पाख दुकान को जायथिबा जणा पडिछि देवगढ़ 122 नंबर आक्रांत 34 वर्षीय व्यक्ति जनक गत 26 तारीख में कोलकाता रेढ़ाखोल ट्रक रे आसीबा परे चाली चाली वासुदेवपुर सुगुड़ा गांव में पहुंची घरे संगरोध हो रही थे 27 तारीख में सेनी हॉस्पिटल को जनवा पर सिम्टोमेटिक नमूना संग्रह होता सेपटे झारसुगुड़ा जिले में प्रथम कोरोना आक्रांत चिन्हट होगा पर जिला प्रशासन ब्रजराजनगर सहर अनेक अंचल को सिल कर ब्रजराजनगर सहरांचल पाटजोशी छक आंबेदकर छक गुआलापड़ा दुर्गा मंदिर बुढ़ा बाबा मंदिर सुभाष छक टनेल रोड सानजोग रामगढ़ पोखरी 3 नंबर खणी पाटजोशी छक को कंटेनमेंट जोन भाव घोषणा कर जिलापा उक्त अंचल कड़ा नजर रखी प्रशासन आज सका ब्रजराजनगर 5 वार्ड को सिल कर लोकों निकट अत्यावश्यक सामग्री जोगाइ देवा उद्यम कर एथिपाई प्रशासन पक्षर 5 टीम गठन करा जाइछि आज झारसुगुड़ा जिले में नूतन एसपी जोग देबा परे ब्रजराजनगर स्थिति बुली अनुधान करिछन्ति झारसुगुड़ा जिला ब्रजराजनगर अंचल प्रथम कोरोना रोग चिन्हट होगा पर बर्तमान एक्टिव मोड में झारसुगुड़ा जिला प्रशासन एवं झारसुगुड़ा ब्रजराजनगर म्यूनिसीपालिटी विभिन्न अंचल को गतकाल राति सिल कर कंटेनमेंट जोन और बफर जोन घोषणा कर एवं जिला प्रशासन तरफ 4 जन अधिकारी को दायित्व दी जाएगी बर्तमान अच्छा कुलाबरा तहसीलदार गोलक बिहारी मंगराज आम सहित से बर्तमान ल अर्डर दायित्व रही आसतु सीधा सड़क ही प्रतिक्रिया ना सर गत काली जिते कोरोना पॉजिटिव चिन्ह है प्रशासन तरफ बर्तमान बर्तमान ब्रजराजनगर सहर के अंचल को सिल कर तो आज कौन कौन जिते रोगी धरा पड़े कोरोना रोगी गत से विषय तो आप जानते मत लंडर दायित्व दी कंटेनमेंट एरिया बफर जोन आम कंटेनमेंट एरिया जो का विधिवत भाव आम जिलापा से घोषणा कर छक आरंभ कर छक देखिए 1 नंबर छक टोल मैं तो गेट 3 पर्यटन 12 छक अंतर्भुक्त करा चेन कर आउ पुलिस फोर्स तो कल गत काल भी जिलापा निर्देश क्रम पुलिस फोर्स जो रहा कथा हेल्थ डिपार्टमेंट लोक आम सानिटेसन बजार नर लोक समस्ते सब जगार एवं अच्छा सानिटाइज बर्तमान आरंभ हो गलामर तर बड़ गाड़ी जोटा हो बड़ गाड़ी से सब रोड रास्ता ट्रेन को धरिक सब जगह ये चलो गाड़ी गला आम छोटा छोटे छोटे जगह गुड़ा से पावर स्प्रेयर टोटाल एरिया सानिटाइज कर तो ये थे नोडाल अफिसर ब्रजराजनगर एक्जिक्यूटिव अफिसर तो आपने देखिपे जमी एएसआई छक जो मुख्य रास्ता अच्छे बर्तमान सिल कराला नोडाल अधिकारी कहवा कथा है टोटाल कंटेनमेंट जोन जोटा अच्छे से सानिटाइज कराब बफर जोन को सानिटाइज कराब ब्रजराजनगर एसए छक सुरेन्द्र बारी न्यूज 18 ओडिया कोरोना मुकाबला झारसुगुड़ा जिला प्रशासन प्रस्तुति 5 ब्लॉक 78 पंचायत 79 संगरोध केन्द्र प्रतिष्ठा करा बेले 3 पौराञ्चल 10 संगरोध केन्द्र प्रतिष्ठा करा मोट 4510 बेडर व्यवस्था करिछि झारसुगुड़ा जिला प्रशासन झारसुगुड़ा जिले में कोरोना मुकाबला प्रस्तुति नहीं समीक्षा करिछन्ति उत्तरांचल आरडीसी निरंजन साहू राज्य बाहर रहुतिबा श्रमिकों पंजीकरण आरंभ होइछि एही प्रवासी श्रमिक माने झारसुगुड़ा फेरिबा पूर्वरु सेमानकर स्वास्थ्य परीक्षा करा जिवो एवं सेमानकु 14 दिन क्वारंटाइन सेंटर रखा जिवो यूजीसी गाइडलाइन नहीं उच्चशिक्षा मंत्री अरुण साहू का प्रतिक्रिया आम विभाग तर्जमा करिवो ओडिसा पई जहां ठीक हेबो ग्रहण करिवो बोली अरुण कहछन्ते जून 17 रे शिक्षानुष्ठान खोलिबा परे कोनोसी मुहूर्त रे परीक्षा हेबो एथिपई प्रस्तुत रहिबाकू छात्र छात्री को आह्वान देछन्ते उच्चशिक्षा मंत्री विभिन्न विश्वविद्यालय रे परीक्षा नहीं यूजीसी रो गतकाली गाइडलाइन होइथिला एवं कोरोना स्थिति नियंत्रण रे थिबा राज्य रे जुलाई रे हेबो परीक्षा सब विश्वविद्यालय रे कोविड 19 सेल गठन लागि यूजीसी निर्देश देछि पिलांक परीक्षा संपर्कित समस्या समाधान करिबो कोविड 19 सेल सेहिपरी इंटरमीडिएट सेमिस्टर पिलांक पूर्व सेमिस्टर को देखि ग्रेड दियाजिबो टर्मिनल सेमिस्टर पिलांक परीक्षा जुलाई रे अनुष्ठित हेबो
UGC 7 मेंबर को नहीं गोटे कमिटी गठन करते से कमिटी रिपोर्ट देला UGC ताको शिक्षा मंत्रालय को एवं गोटे गाइडलाइन इश्यू करछन्ते से गाइडलाइन को आम डिपार्टमेंट तर्जमा करिवो ओडिशा परिप्रेक्षीरे जोटा ठीक हबो आमे ताको ग्रहण करिवो UGC गाइडलाइन गतकाली आसीछि आमे ताको तर्जमा करिवो ओडिशा परिप्रेक्षीरे जहाँ आमको पदक्षेप नवा आवश्यक आमे से अनुसार पदक्षेप नबु सेइतिपई गोटे उच्चस्तरीय मीटिंग हेइ सारला परे मु आपनको सविशेष तथ्य जणैबि। लॉकडाउन बेले पुणी सामना को आसी पुलिस रो एक मानविकता जरूरीकालीन परिस्थिति रे जने हृदरोगी को पाई आवश्यक होतला औषध किंतु औषध मिलि नथला भुवनेश्वर रे रोगी को अवस्था गुरुतर होबार मेडिसिन जरूरी थिला सेति पई राजधानी रो समस्त मेडिसिन स्टोर रे खोजा जाइथला शेषे कटक रे मिलुथिबा औषध केमिति भुवनेश्वर आसीबो सेति पई हृदरोग विशेषज्ञ डाक्टर मूर्ति चिंता रे पड़ जाइथिले शेषे डाक्टर मूर्ति कमिश्नरेट पुलिस सहायता नहीं थे डीसीपी सिक्यूरीटी निर्मल शतपथी टीम सहायता नहीं तुरंत कटक रु मेडिसिन आनी डाक्टर को देखते मेडिसिन पाई डाक्टर खुश जाहिर करछन्ते एवं पुलिस एभली मानविकता को प्रशंसा करछन्ते। पुणी मानविकता देखाइला कमिश्नरेट पुलिस जो डॉक्टर घर बाहरी पार नथिले आ मेडिसिन मिलुथला कटक रे कटक जाई पार नथिले तांको पई कटक रु मेडिसिन आनी बर्तमान डॉक्टर को देले पचारि बुझिबा किभलि थिला स्थिति सर कटक रे मिलुथला मेडिसिन एठी मिलि पार नथिला पुलिस आपन को आज मेडिसिन आनी देला केमते लागुची आ पुलिस रे मानवता केमते आपन फील करछंती हेउसी प्रॉब्लम ए मेडिसिन मिलुची भुवनेश्वर मिलनाय बोली कथा नहे ए मेडिसिन बहुत कॉस्टली मेडिसिन जन पुअर पेसेंट हार्ट फेल्युर पेसेंट अच्छा से अनेक दिन देखुचे से किपार ना से क्षेत्र कटक जड़े फार्मासी कंपनी वाला कही अनुरोध कर मेडिसिन मगेली मो भाई आम निर्मल सप्तदेव डीसीपी को अनुरोध कले से जा कटक रु मेडिसिन मगे मत हैंडओवर कले मु पेसेंट को हैंडओवर कर पारि से एटलिस्ट पुअर पेसेंट जे किणी पार ना बड़ साइ मु पुलिस डिपार्टमेंट को धन्यवाद जनावि केवल डॉक्टर क्षेत्र नुह पूर्व आप देखिए जो मैंने वरिष्ठ नागरिक अच्छा जो माखे पुओ झी ना कि कहीं भी नहांती कमिश्नर पुलिस घर को जाकि कथा बुझी पचार बुझा निर्मल शतपथी आम सहित अच्छा कौन एमती आवश्यकता पड़ा जो डॉक्टर मूर्ति रिक्वेस्ट करते मेडिसिन कटक रु आनी देवा जो यो केमती सर कौन कहे आप देखिए पूर्व कमिश्नर पुलिस अनेक सफलता साउटुची एवं एभली मानवकता साउटुची आज आप डॉक्टर को देले मेडिसिन देले कौन सार आपको डॉक्टर रिक्वेस्ट करते आपत कौन मेडिसिन अरेंजमेंट कले कल एक्चुअली कल इवनिंग रे मतलब रिक्वेस्ट कले बहुत गोटे इंपोर्टेंट मेडिसिन जोटे कटक रही जाइए कटक रे सेटा मिलुची मत आदि दे पारे कारण आम तो लॉकडाउन पीरियड चलते आम जापरुन कि लोक आमको दे पारे मुझे इमरजेंसी देखिकी मुझे ठीक अच्छे कल सका देने चलो ना हाँ का सका 11:30 11:30 सुधा देने चलो तो मुझे मोर जन अफिसर को कटक पठेक मोटरसाइकिल नहीं आसली आणिकी हैंडओवर कली बहुत खुशी हेले कारण निहाती दरकार था मेडिसिन था मानविकता ये होंगे कमिश्नर पुलिस आउ एक मानविकता लॉकडाउन थिबा बेले केही वर्तमान घर बाहर थिबा बेले एभली कटक रु मेडिसिन आनिबा एवं डॉक्टर को देवा निश्चित भाव कमिश्नर पुलिस आउ एक मानविकता सामना को आसी कैमरा पर्सन चेतन कस प्रवीर कुमार प्रधान न्यूज 18 ओडिया। परवर्ती खबर को आसीबा पोलो भुसुड़ा घटना तदंत आरंभ बलांगीर तमिया मुदलसर पोलो भुसुड़ी दुई जन मृत्यु घटना तदंत आरंभ है ग्राम्य उन्नयन मुख्य चंद्रिक नेतृत्व में तदंत आरंभ कर आज सका घटनास्थल में पहुंची तीन जना टीम तदंत आरंभ कर गतकाल सका बलांगीर पटनागढ़ सुक्तेल नदी उपर निर्मित पोल भुसुड़ी पड़ता तले चापी हो दुईज श्रमिकों मृत्यु होता बेले दुई श्रमिक आहत होते आहतों को बलांगीर जिला मुख्य चिकित्सालय में भर्ती करा जाई छी दुईटी पंचायत आठटी गांव को जोड़ा लगी ग्राम्य उन्नयन विभाग पक्ष 2016 निर्मित होता पोल गवर्नमेंट तरफ एक्चुअली मु चीफ इंजीनियर निजे आने जन एसी ब्रिजेस एसी बलांगीर आम तीन जन आसू कल जो घटनाटा है बड़ा दुखर विषय जे जो लेबर प्राण हानि गला से आम डिपार्टमेंट सरकार
ताकि दुखी आम गोटे इनक्वारी रिपोर्ट करके दबू निश्चय डेफिनेटली एक्शन हम जोटा न्याय जहाँ थी रूल जब न कर ठिकादार हो कि डिपार्टमेंटल इंजीनियर हो कि आउ जी भी दायित्व थे डेफिनेटली एक्शन हम समय सरी मध्यान ओडिशा को यही रखु नमस्कार।